अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। आज का व्लॉग स्टार्ट करते हैं। और आज है ईद का दूसरा दिन। तो जैसे पता है ईद का दूसरा दिन होता है तो क्या होता है, बारबेक्यू होता है तो बस उसकी तैयारी करेंगे इंशाअल्लाह। तो चलते हैं। मैंने निकाल लिया गोश्त चांपों के लिए। ये चांपे हैं बकरे की। और ये क्या, इसकी क्या बनाएंगे? कढ़ाई। और ये चाप, ये ना उसमें काली मिर्च में बनाए कढ़ाई। ये चांपों का मसाला बनाएंगे इंशाअल्लाह। चाप डालेंगे। ईद में चांपे हो और मज़ा ना आए तो चस नहीं आती। है नीचे गिर गया तो ठीक है ना। हमें ये सारा डालना है, ये अदरक लहसुन पेस्ट सारा ना, तो ज़्यादा लग रहा है मुझे। और नमक डालो, ये पूरे भर के। थोड़ी सी हल्दी, बस इसको ये डाल कर ना थोड़ा सा पानी डालेंगे। पानी डालने के बाद इसको दे देंगे वेट। जब ये वेट में थोड़ी सी गल जाएगी फिर इसमें थोड़ा सा मसाला लगा के फिर हम इसको करेंगे रात को ग्रिल। ठीक है, तो बस ये कुछ बोटी के लगाएंगे हम। कढ़ाई बना ले इसकी, इन बोटियों की। ये भी डाल देंगे। नमक डाल दिए बहुत, ये डाल दिए, ये डाल दिए एक। अब इसमें डाल देना थोड़ा सा ऑयल, ऑलिव ऑयल, बस मिक्स। दही नहीं डाली, दही ले आओ ना, एक मिनट में दही लेके आ। दो, तीन, चार। ये मैं ज़रा लेके आ रहा हूँ कोले और फिर चलेंगे। ध्यान ये चाबी पकड़ यार, बाइक निकाल हम चले। और हाय फाई मैं लेके आ रहा हूँ आपके लिए। हेलो, ठीक है, हाय फाई मार दो। गुड गर्ल। और ईद मुबारक क्या दो सबको, ईद मुबारक। चलो मैं 5 किलो 7.5 छांटी वाला खोल है। बड़ा महंगा दे छांटी वाला खोल है निकर के, और लकड़ इसमें नहीं है। टाखे वाला दे वो थोड़ा सस्ता है, 10-20 700 रुपये दे। किलो 2 किलो ये दे दो कर। ठीक है, कोले में आग लग गई है, सीखे वो पड़ी हैं, ग्रिल वो पड़ी है, पानी ये कोले। और रेहान साहब ये है, ठीक है। रेहान लगना शुरू हो गया, लगातार लगा रहे हैं। जी लगा ली है, बांध रहे हैं। अल्लाह भाई और बना रहा है, और बना रहे हैं अल्लाह भाई। ये पानी शाम
जाकर ये जी टिक्के बन गया कुछ, ये कुछ लग रहे हैं। इधर दिल्ला भी चांपे लगा रहे हैं। चांपे लगा रहे हैं। चांपे लगा दिए हैं। ये पीछे शोर मचा रही हैं छोटी बच्चियाँ। हाय हाय धुआं ही धुआं हुआ हुआ है। बस हमारी ये चांपे रह गई और बस ये चांपे देख कैसा कलर आया माशाल्लाह। अब देखना हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। और आज का व्लॉग स्टार्ट करते हैं। और शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह सारे काम हो गए। ईद तकरीबन गुजर गई है, रौनकें ख़त्म होगी, जितनी मंडियां थी वो सब ख़त्म होंगी। और इस साल कुछ मतलब कि मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से ना इतना माल था ना, ईद के पहले दिन ही ख़त्म हो गए थे। बकरे तो ईद के दूसरे दिन मतलब ईद से पहले ही ख़त्म हो गए थे। ईद के पहले दिन भी कराची में भी न्यूज़ में बता रहे थे कि माल ख़त्म हो गया। पहली दफ़ा तो ऐसा हुआ कि माल ख़त्म हो गया कराची का। 8 अरब का कराची में बिज़नेस हुआ है। कराची में बिज़नेस हुआ है कि पता नहीं पूरे पाकिस्तान में। बहरहाल ये था, तो उनके ख़त्म हो गए हैं। अब हम थोड़ा अपने रूटीन में आएंगे और जो होगा वो दिखाएंगे। अभी भी आज अभी ईद का मतलब इस तरह गोश्त बांटना था और जो ये सारे मामलात थे ये आज ख़त्म हुए हैं और मैं अभी घर जा रहा हूँ। उसके बाद सिर्फ रेस्ट करना है और बाकी काम स्टार्ट करेंगे और इसी तरह व्लॉग आते रहेंगे। ठीक है, बस अभी मैं आया हूँ दांत चेक करवाने डॉक्टर के पास। दांत में दर्द हो रहा है हल्का हल्का, गोश्त ज़्यादा खा लिया। बाज़ार में जिस तरह का पहला रश था ना उस तरह का रश नहीं है, सुनसान पड़ा हुआ बाज़ार। किधर बैठे हो?